दुनिया पे दाढ़ी छाए आ मुके वाले डेरे ते जावे आ स्कूटर वाले जानते पानी ते रानू साथ में रहने कोई अपन भाई वैसी ए बढ़िया बढ़िया ओए यार मैं क्या बोले ओ यार स्कूटर वाले जानते पे ए बढ़िया आदमी है ओए आजा डोर पर ओए सानू नहीं ओए मेरी तो लात दी बाज ओए स्कूटर दे उत्ते जा मूत्र सा तो मैनू चढ़िया गला पर स्कूटरी वाले गाल नहीं सुन देन के नहीं पता नहीं ओए गा जा सीधा मोड़ी रोके रोके बलाई ओ बला मैनू कोई नहीं अच्छा एक का मयोत में दा पे ना लात तुड़ाई खला तेनू ला जा बना मैं क्या डेरे ते तेरी मेहरबानी सन नाल लई वाई आ मेरे नाल बाल इन ओ बड़े यार सानू लई ओ जा नहीं चिड़िया में बड़ा मोटरसाइकिल वो जा आगे नो मोया ओ बड़या हां ओ बंदा किसे दा भलाई चा करे बाला नु तू ला चा करे यार बाल किवे लावी ओए धक्का दे बाला नु मोटरसाइकिल लगे वो ये तो तू सिबा के तो अंजी बा जासी ओ मेरी लात बाज गई बड़या किसे दा फायदा कितना करो जा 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 चलो भाई 5 पीर काटते नहीं जा क्या तू ना जड़ा सानू अच्छा और किसे सारी जा साध लो जा 2 मिनट और इंतजार कर लेने हैं ओ गाले ओ मेरी तो अगे लात बाज गई है भाई तो 2 मिनट बह चलना तेरा स्कूटर आवे तेरा काम है उन्हें एक बार रोकना ठीक है ओ कोई तो अपन लद सी नहीं नहीं ला जा से मैं पिया बांधा तो इन तो द्रुमड़ा ही बड़ा उक्का मैया तो कोई जमानी वगी आंदी मैं तो भाई शर्म आंदी मैं कोई रोकना वो गाल तो सुन ले एक बार उन रोक तो सही बाकी काम मेरा है मैं आप पे हो ना गाल का ओ तू रोक तो सही एक बार चलो आंदी पे मैं रोक लेना उठाज बंदे नु नहीं आखना चाहिदा जा आगा उन रोक मैं रोकना गया था आगे ओ रोके आ भाई ये गाल सुने मैं तेन मैं कहना मैं तो आंदी घेरा मां पे गाल कर ले ओ गाले मैं उते ठट्ठा मेरी गई है लात बाज एक तू मेरे ते मेहरबानी करनी है मैं तेरे ते की मेहरबानी करा गाले किसे दा भला करना चाहिदा आ मैनू उते डेरे तक लई चल मुताज बंदा किधर तेन डेरे ते ला चला मेरे पीछे बच्चा है और बच्चे दे मगर ही मैं बह जा जे तू बावी ता चल वे पर मैं कदी किसी ने मगर नहीं बुआया हैगा वो के तू वैसे मैं हो रहा था मैं कदी किसी देखेगा या मेरा प्यो देखेगा मैनू थाई पैर मार देगा तेरा भाई तेरा प्यो एडा बदमाश है जो हां जा इन मैं कहने रन्ना होंदी है मुंह पाटे तू एवे नांदे मगे लगे गले तो मैनू की पता बे लगा आदमी के हीरा क्या दफाओ कर कहीं ना ही हो जे रन्ना दे मुंह ना लगा कर लेकिन नाल मेरी बेइज्जती करा चढ़े चिट्टे दे ओ मैनू की पता जो इन्ना चढ़ाना भी नहीं है ओ मैं तेनू आ दस जू मैं तेरी बेइज्जती कराइंदा मैनू की पता जो यो जी बे लगा बड़े रन्ना आजकल दी बहुत शैतान नहीं पर कोई गल नहीं ओ कोई खबूस आंदा ते पे आई ये बुआ लेवे ता एनू तू रोक जे इस बाल है तो ठीक है और नहीं तो मोर आप पे रेड़ रपेड़ के पेड़ जैसा मोर जेड़ा हाल करता है मोरे याद रखते सारी जिंदगी मार जैसा दांत टोड़ चल ओ रोके बढ़िया गाल सुनी ना असी आया चाक मुंदण के आई तू अच्छा तिरासी लग गया है स्कूल पार कीता जाना फलकू नहीं गंजा ओंदे डेरे ते जाना है अच्छा ते बड़े सानू लई चलो असी 2 बंदे आए आ बंदा मेरे नाल दा डिक्का है ते लात लाग गई 60 लाग गई ते मेहरबानी कर सानू नाल लई चा ओ के चला जावा बालन के खत्ता मगर वे कबाल नहीं बैठे गल मोया बाल नु पीछे एक बार धक्का दे मोर बाल नहीं ये धक्का दे चबल जाई पता नहीं किन्ने फदत बाल नु लद्दी ले आना चबल जाई होने उत्तो फेदा नु धक्का दे था अब बाल इतना जाओ सा काट लई सी थानु तू छाड़ दे आ नहीं नहीं ये काम नहीं होंदा मेरी लात ते साड़ लगी है मेरे भैया साइड पे हो जा ए मैं ड्रामा बना के खलोरन साडे बड़े गल कोई नहीं डेरे ते आपा ही अपने के लिए आए चलो मैं कोई 10 किलोमीटर आपन लई जावे ना पर लाए नहीं गए पर डेरे तो वगा तो छड़क जानती ही कोई नहीं ये भी उसे डेरे ते जानते पेन आज ना दे लो कर सा ये पूरी जिंदगी याद रख जा कि सानू कोई वजह ही नहीं है चल मेरा नाम भी निक्का 420 है चल तू चल आ मोड़ इनांदे नाल उठे जा हाल कर सा इसकी याद रख कोई गल नहीं पेड़ पे आओ गले नहीं जगूदार करना की है वे खिदा पर गले आए
करना वाह भाई ये कोई सोचने वाली गल है सारे दी हवा च कटने आ जावे नहीं भी टोरती नानू ही पता लगे आई तू 7 कनाली दूर है पूरी 7 कनाली दूर दुकान वाह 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 क्या तेरा ज़हन क्या तेरी सोच बला ए कोई ले दे काट ए तो निकल गयो और अगले दी करनी इधर दी रेडी तो मैं कटना चा बेफिक्र हो जा तू इधर तो काम हो गयो तमाम ओ लंगड़ी बला इनु केड़ी भैन दी टूटी लवाई न खुलदी नहीं पई इस ते मैनू ही बहु कावड़े उसे शेर दी मोटरसाइकिल तू ऊपर आओ मैं वेख किवें करना अल्लाह निकल गई हो ये दी या अगले दी काट जल्दी काट वेख याद रख अल्लाह का अल्लाह और निकल गई है और पूरी जिंदगी याद रख से कि सानू को बजिया सानू ना लाके हुन तुसी भी टोरते जासु सारी याद रख से ना दी काट एक दी तू काट एक दी मैं करना काट चल हिम्मत मार मुझ निकल गई है अल्लाह मोड़ ये की याद रख से ना तू लंगड़ी बला फिर नाल आप लोग ते ना दी लड़ाई देखनी चल अब खरीदो तू चाल हाँ चलो चलिए घरे अपनी अपनी मोटरसाइकिल चलो ओया स्कूटर तो मैनू लगता डोल दी सकती है क्या लगदा भी हवा शवा निकली पिए कौन काट गया वे पिछले चिकाई इधर ही कोई नहीं साढ़े देर भी ये काय कड्डी है ना पता कर अरे उंगली को पता कर एक इधर डोर तो नहीं काट दी ओ नहीं यो कुत्ता मेरा सारी मतलब का मैं के कड्डी और मैं अंदा पे चबल ध्यान दे रत्ते बाल हो गए तक घाटा पाए के तानु हां वे सूर ऐसे कर दिया मेरा मोटरसाइकिल दी हवा कहां से कर ओए हौसला कर करमाली हौसला कर मैं नहीं कड्डी मैं तो ताड़ रल्ले आंदा पे चोट नहीं लग रहा है साहब बग्गा शेर वाली कड्डी ओ मैं नहीं कड्डी बढ़िया होन मैं उंदा पे ताड़ नाल है नहीं जला करते वाह कितनी बड़ा हवा कर दम तो मोटरसाइकिल दी हवा से कर दी तेने शर्म नहीं आगा चल लो हां टोरो ताने पता लग गया हाँ आज बड़ी हो गई आज स्कूटर की हवा ही कोई काट गया अपनी अच्छी गल है आवे बूढ़ दे बूढ़ पता नहीं कौन काट मैं तो मसे लई जाननी है बड़ी गल्ला कर दिया है विजय दे मुंह वाली ना होवे ता कर दी हुण ये स्कूटर चलाईंदी वदी हुण देख जाती पई है कि मैं होती आंदा चंगो होया ने ना साडे लई कि हुण देख